Hello everyone, welcome back to BioShorts series. This is Praveen here. Today's MCQ is which of the following or these events will not take place if the semilunar valve did not function. फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये पता होना चाहिए कि सेमिल्यूनर वाल्व होते कहाँ हैं और इनका फंक्शन क्या होता है, इसी से रिलेटेड ये एमसीक्यू है. सो स्टूडेंट, हार्ट में अगर हम बात करें तो जो वाल्व जो है यहाँ पे दोनों साइड क्या होते हैं, ट्राइकस्पिड वाल्व्स होते हैं राइट साइड को, और अगर दूसरी साइड की बात करें तो बाइकस्पिड वाल्व होते हैं. एग्जैक्टली इनके बिल्कुल पास में एक लोकेशन रहती है यहाँ पे, जो कि आपकी लोकेशन होती है पल्मोनरी आर्टरी की. यहाँ से पल्मोनरी आर्टरी होते हुए दोनों लंग्स को जाती है और इस तरफ जो है यहाँ पे ओपनिंग रहती है अयोटा की. अगर मैं ओपनिंग ऑफ अयोटा एंड पल्मोनरी आर्टरीज की बात करूँ तो इसमें थोड़ा सा आगे जाके, ठीक है, जैसे ही यहाँ से ब्लड पास होता है तो ब्लड जब आगे इसमें मूव कर जाता है तो यहाँ पे छोटे छोटे वाल्व लगे होते हैं जो कि बैकफ्लो ऑफ ब्लड को प्रिवेंट करते हैं. इन्हें हम सेमिल्यूनर वाल्व कहते हैं. कहाँ मैंने इनका लोकेशन आपको बताया, इन द पल्मोनरी आर्टरी एंड अयोटा, इन दोनों के बीच में ये होते हैं, बैकफ्लो को बंद करते हैं. अब अगर ये क्लोज नहीं होंगे तो पूछा गया है क्या एक्टिविटी जो है वो नहीं होगी हार्ट में, तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर जो है वो प्रोडक्शन ऑफ हार्ट साउंड हो जाएगा. जो सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है दैट इज डब साउंड, वो प्रोड्यूस नहीं होती है. हाउ हार्ट साउंड दे आर प्रोड्यूस्ड, ये इस पे मैं सेपरेट वीडियोस, एक दो वीडियोस आपको इस पे मिल जाएंगी. एक तो छोटी सी वीडियो मैंने एनिमेशन के थ्रू बनाया है और एक मैंने डायग्रामेटिकली बताया कि कैसे ये प्रोड्यूस होते हैं. बॉडी ऑर्गन सीरीज में हार्ट पे मैंने पार्ट 1 पार्ट 2 बनाए हुए हैं. दोनों पार्ट से जितने भी हार्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है उसके एनाटॉमी से हायर क्वेश्चंस भी, जो कि आपको हर हाई एग्जाम के लिए भी, और जो बेसिक क्वेश्चन है वो भी उसमें सॉल्व करवाए हैं. तो मिलते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू में. बाय बाय, हैव अ नाइस टाइम, टेक केयर.